पिछले पार्ट में आपने देखा कि फायरबर्ड रेत के नीचे रहती है। युवान सिलिपेग नेट्स को फायरबर्ड की तरफ फेंक देता है। उन नेट्स की महक से फायरबर्ड बाहर आ जाती है और वो एक एक करके नेट्स को खाने लगती है, पर उसे जल्दी ही पता चल जाता है कि आसपास कोई है। वो युवान और फ्लू पर हमला कर देता है। दोनों अपनी जान बचाकर भागने लगते हैं। एक समय पर फायरबर्ड इन्हें मरने वाला होता है, तभी युवान आखिरी सिलिपेग नेट्स फायरबर्ड की तरफ फेंक देता है। फायरबर्ड उस नेट्स को खाकर गहरी नींद में चला जाता है। फिर युवान उसे पकड़ लेता है।